सकते हैं हमारे वर्कशॉप पे वॉल्क्सवैगन जेट्टा का स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है। तो देख सकते हैं स्टार्ट नहीं हो रहा है, इधर प्लस सेंसर बता रहा है इधर। तो आज देखेंगे हम गाड़ी स्टार्ट कैसे होती है। तो आप देख सकते हैं इधर प्लस सेंसर इधर लगाना पड़ेगा तो ही गाड़ी स्टार्ट होती। तो देख सकते हैं भाई आप, ये सेंसर जो है वो सेंसर इधर नीचे गिर गया था, इसीलिए गाड़ी स्टार्टिंग प्रॉब्लम बता रहा था, तो हम फिक्स कर दिए। तो देखो गाइस हम सेल्फ मार के बताएंगे आपको। क्लच पकड़। तो गाइस अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए।